अरे चेतन बेटा, तुम बोल रहे थे कि घर जाके तुम 1000 रुपए मेरे लौटा दोगे, अभी तक लौटाए नहीं तुमने। क्या बोला तूने? अरे नहीं नहीं सर, ऐसा तो कुछ भी नहीं बोला मैंने आपको। अरे नहीं नहीं, तुमने मैसेज किया मेरे को, ये देखो जरा मैसेज देखो। सर एक बार मैसेज फिर से पढ़ना। घर जाके यही नहीं, अभी और सुनिए। चूतिया बनाया तुमको। बेटा इतनी गाली गलौज क्यों करते हो तुमको यही सिखाते क्या तुम्हारे माँ बाप हैं? सर ऐसी कोई भी बात नहीं है, मेरे को मेरे घर वाले ये गाली देना नहीं सिखाते हैं, ये सब मेरी खुद की मेहनत है। ऐसे फालतू में मेरे माँ बाप को क्रेडिट मत दो। कैसे लोग रहते हैं यार।